इसीलिए चाइना के फल या सब्जियों पे कभी भरोसा मत कर लेना, क्योंकि जो चीज ऊपर से दिखती है वो अंदर से निकलती कुछ और ही है। जैसे इसे देखकर आपको भी लग रहा होगा कि ये तो प्याज है, लेकिन नहीं, ये चाइना का हाइब्रिड लहसुन है जो बाहर से बिल्कुल प्याज की तरह दिखता है। इसके बाद बैगन जैसा दिखने वाला ये चीज असल में पेपिनो फ्रूट्स है, जिसका टेस्ट बिल्कुल खरबूजे और खीरे के मिक्स जैसा लगता है। और आखिर में ये जिकामा फ्रूट्स जो देखने में बिल्कुल सलजम जैसा लगता है, इसे लोग सलाद और स्नैक की तरह खाना पसंद करते हैं।